DRDO सेप्टम 10 स्टोर असिस्टेंट में भी जो आपकी टाइपिंग होगी वो पूरी तरीके से ऑनलाइन होगी। ठीक है, और इसमें आपका कुछ भी मतलब अलग से आपको कुछ नहीं करना है। आपको जो भी मिस्टेक्स वगैरह हैं हर रेस्पेक्टिव कैटेगरी में ऑलरेडी मैंने वीडियोस को बना दिया, जो कि आपको लेटेस्ट जॉब वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, स्टोर असिस्टेंट में जो आपका टाइपिंग का है वो सेम क्राइटेरिया रहेगा, कुछ भी चेंज होने वाला उसमें नहीं है। ठीक है, बाकी अलग से कुछ भी आपको डाउट हो तो इंस्टाग्राम पर सरकारी नौकरी वाले बाबा टाइप करके पूछ सकते हैं। बाकी कोई भी क्वेरी हो आप अपना जो मैसेज है वहाँ छोड़ दीजिएगा, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई जो है कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप को बाकी ज्वाइन कर लेना। अगर कोई भी लिंक वगैरह एक्टिवेट होता है किसी भी आपका टेस्ट वगैरह का, वो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में पिन कर दूंगा, जिससे आप इजीली उसको एक्सेस कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे जो भी अपडेट रहेंगे मिलते हैं।